Hey guys, welcome back to my YouTube channel. I'm Fareen and you're watching my channel Fabi Fareen. Okay, so I'm back with another video for all the aspiring candidates who are really passionate about becoming a cabin crew. So yes, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि cabin crew इंटरव्यू में most frequently asked questions कौन से होते हैं. So guys, इस वीडियो बनाने का रीज़न ये है कि जैसे मैंने देखा है, अगर आप भी इंस्टाग्राम पे एविएशन पेजेस को फॉलो करते होगे तो आपको भी पता होगा कि इंटरव्यू स्टार्ट हो रहे हैं, लाइक नॉट कैबिन क्रू स्पेसिफिकली बट येस एविएशन फील्ड में इंटरव्यूज़ अलग अलग डिपार्टमेंट्स के अभी कंडक्ट हो रहे हैं. जैसे जैसे चीज़ें नॉर्मल हो रही है वैसे वैसे इंटरव्यूज़ आ जाएंगे जल्दी कैबिन क्रू के, ग्राउंड स्टाफ एंड ऑल के. तो येस, इस वीडियो में मैंने सोचा कि मैं बताऊँगी आपको कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन से होते हैं जो मैक्सिमम लोगों को पूछे जाते हैं इंटरव्यू में. ओके, इससे पहले इफ़ यू आर न्यू टू माई चैनल, डू नॉट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माई चैनल, hit the like button and watch the video till the end. So guys, जब भी आप कैबिन क्रू इंटरव्यू के लिए जाते हो तो आप लोगों ने देखा होगा कि मोस्टली कैंडिडेट्स बैच ऑफ 10, बैच ऑफ 5, बैच ऑफ 3 ऐसे बैचेस में इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं. तो येस, एंड जब एक बैच इंटरव्यू दे के आता है तो बाकी जो कैंडिडेट्स बाहर वेट करते हैं वो लोग बहुत ही ज़्यादा क्यूरियस होते हैं ये जानने के लिए कि क्या क्वेश्चन पूछा गया था इंटरव्यू में, सो दैट हम भी प्रिपेयर कर पाए उसमें. एंड दैट्स द रीज़न वी कीप आस्किंग. This is the same that I do whenever somebody comes out after giving the interview. I am like, I just want to know कि उन्होंने क्या पूछा so that मैं अपना आंसर प्रिपेयर कर लूँ. तो ये चीज़ के बाद आई केम टू अ कंक्लूजन दैट जो इंटरव्यूज़ होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा सिमिलर क्वेश्चन पूछते हैं, नथिंग आउट ऑफ द बॉक्स. इट्स जस्ट द पर्सनल इंफॉर्मेशन अबाउट योर सेल्फ एंड योर एजुकेशन बैकग्राउंड एंड ऑल दैट दे आर आस्किंग. सो येस, इन दिस वीडियो आई एम गोना डिस्कस ऑल द क्वेश्चंस जो बहुत ही ज़्यादा फ्रीक्वेंटली पूछे गए हैं मुझे भी एंड मेरे बहुत सारे कलीग्स को भी. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. तो वेरी फर्स्ट क्वेश्चन जो नॉट जस्ट कैबिन क्रू इंटरव्यू बल्कि सारे इंटरव्यू में वी कैन से इट्स द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वो ये है, वो आपको भी पता होगा, टेल मी समथिंग अबाउट योर सेल्फ. ईदर वे अराउंड दे कैन ऑल्सो आस्क यू लाइक इन अदर वे लाइक इंट्रोड्यूस योर सेल्फ. सो इस क्वेश्चन का जवाब आपको कैसे देना है? जो भी आपने रिज्यूमे में लिखा है वो सारा ऑफ कोर्स आपका डिटेल्स है, बट देन ये क्वेश्चन पूछने का रीज़न क्या है? दे वांट टू नो हाउ डू यू कम्युनिकेट. उन्हें आपके साथ एक कम्युनिकेशन स्टार्ट करना है तो दे विल आस्क दिस क्वेश्चन. पहले एक दूसरे को जान लेंगे एंड देन दे विल गेट कैरी फॉरवर्ड विद द इंटरव्यू. सो आपको इसका आंसर एकदम सिंपल देना है, एकदम थ्रू देना है, जो भी आपने रेज्यूमे में लिखा है, नथिंग अपार्ट फ्रॉम दैट. एंड येस, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग दैट आई वुड लाइक टू से इस क्वेश्चन को आंसर देने के टाइम पे बहुत सारे लोग एक गलती कर देते हैं, बहुत सारी एक्स्ट्रा बातें बोल देते हैं विच इज़ नॉट रिक्वायर्ड. लाइक से फॉर एग्जाम्पल यू हैव टू से लाइक माई नेम इज़ फरीन एंड आई एम बॉर्न एंड रेज्ड इन मुंबई एंड ऑल दैट एक्सेट्रा, बट to not give any details about your family, about your friends, and what percentage you got in 10th, what you got in 12th standard, and what is your percentage in your graduation. This is not required. तो you need to keep in mind that ये question का आंसर आप जब दे रहे हो तो it has to be very simple and actively answer करना है. एंड उन्हें छोटे टाइम में आपकी बहुत सारी डिटेल्स पता चल जाए वैसे आपको अपना आंसर प्रिपेयर करना है. सो गाइज, आई वुड लाइक टू एड अप टू द प्रीवियस क्वेश्चन दैट जब भी आप अपना आंसर दे रहे हो तो अपनी फैमिली के बारे में आपको जस्ट इतना बताना है, लाइक हाउ मेनी मेम्बर्स यू हैव इन योर फैमिली. लाइक आई बिलोंग टू अ फैमिली ऑफ 5 members, ओके, एंड ब्रदर सिस्टर जो भी, ऑल दैट. नॉट टू से कि माई फादर इज़ वर्किंग हियर, माई ब्रदर इज़ डूइंग दिस एंड माई मदर इज़ डूइंग दिस एंड ऑल दैट. आपको ये नहीं बताना है. अगर इंटरव्यूअर को आपकी फैमिली के बारे में और जानना है तो आई एम श्योर वो लोग आपको आपका इंट्रोडक्शन होने के बाद पूछेंगे, टेल मी something more about your family. Then you can elaborate things and then tell them about your family. Okay, yeah, one more thing. जब आप इंटरव्यू के लिए प्रिपरेशन करने बैठते हो, no matter which interview you are giving, guys do make sure कि आप जो अपना इंट्रोडक्शन है वो बेस्ट प्रिपेयर करते हो, because this is the first chance that a candidate is given to prove that you are outstanding and you are different from other candidates.
जब आप बात करने लगते हो, अपना इंट्रोडक्शन देने लगते हो, तभी इंटरव्यूअर को पता चल जाता है कि आप इस जॉब के लायक हो या नहीं हो। सो व्हाट आई डिड वाज, मैंने अपना इंट्रोडक्शन प्रिपेयर कर लिया था एंड देन मैं मिरर के सामने बार बार रिपीट करती थी। इससे क्या होता है, हमें पता चलता है कि हम कितना अच्छे से आंसर दे रहे हैं। एंड उसके साथ आपको ये भी देखना है कि आपके फेशियल एक्सप्रेशंस बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, कन्विंसिंग एक्सप्रेशंस आई वुड से। So yes, do make sure that you're practicing a lot and more focus is on your introduction. So let's go to the second question. जो another most frequently asked question है वो ये है, they'll ask you why do you want to become a cabin crew? सो येस, ये क्वेश्चन भी मुझे पूछा गया है। आई हैव गिवन अ लॉट ऑफ इंटरव्यू एंड बहुत सारे एक एयरलाइन के इंटरव्यू में आपका फर्स्ट डे, सेकेंड डे, थर्ड डे, बहुत सारे स्टेजेस होते हैं, तो एक स्टेज में तो आपको ये पूछा ही जाएगा। द थिंग इज़ दे वांट टू नो कि आपको कैबिन क्रू क्यों बनना है। और जो मोस्ट कॉमन आंसर मैंने सुना है लोगों को देते हुए वो ये है, आई लव टू ट्रैवल। डू यू थिंक ये कन्विंसिंग आंसर है? यू लव टू ट्रैवल सो यू वांट टू बिकम अ कैबिन क्रू? No guys, you need to be like very much specific about your answer. You need to tell them that you have the quality in you, you're good with customer service and that's the reason you feel this job is perfect for you. And all you express in front of the interviewer that how much you feel that this job is going to be good for you. आई एम नॉट टेलिंग कि ऐसे मेंशन नहीं करना है कि आपको ट्रैवल करना पसंद है। डू मेंशन इफ़ यू आर अ ट्रैवल लवर, डू मेंशन दैट यू लव टू ट्रैवल, बट अपार्ट फ्रॉम दैट यू कैन से लाइक आई वुड लव टू बी अ कैबिन क्रू बिकॉज कैबिन क्रू इज़ अ जॉब विच इज़ अ कॉम्बिनेशन ऑफ सो मेनी थिंग्स, लाइक you act like a doctor, you're trained in so many things, you act like a firefighter, you take care of the people at 35,000 feet and above. So this is the way you're gonna prepare your answer for the question, why do you want to become a cabin crew? Not just by saying that I love to travel and that's the reason I want to become a cabin crew. Please keep in mind. So let's get to the third question. सो गाइज, जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है वो ये है कि वाई डू यू वांट टू जॉइन अवर एयरलाइन। वट एवर एयरलाइन, जो भी एयरलाइन के इंटरव्यू के लिए आप जा रहे हो, तो वो आपको पूछ सकते हैं कि आपको बाकी सारी एयरलाइन को छोड़ के हमारी ही एयरलाइन को क्यों ज्वाइन करना है। तो यू नीड टू बी वेरी स्मार्ट वाइल यू आंसरिंग दिस। रिमेंबर, कभी भी आप ऐसे इंटरव्यूअर के सामने कंपेयर मत करना कि ये एयरलाइन मुझे इसलिए नहीं ज्वाइन करना है एंड ये एयरलाइन मुझे इसलिए ज्वाइन करना है। दिस गिव्स अ वेरी बैड इंप्रेशन। जब भी आप इंटरव्यूअर के सामने जाते हो तो एक चीज़ आपको हमेशा अपने दिमाग में रखनी है कि किसी भी चीज़ के बारे में नेगेटिव आपको नहीं बोलना है। सो अगर आपको इस एयरलाइन क्यों ज्वाइन करना है ये क्वेश्चन आया, तो इसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको ये पता रहे कि एयरलाइन का हिस्ट्री क्या है, एयरलाइन का ग्रोथ कैसा है एंड ऑल दैट। तो वो हिसाब से अगर आपको एयरलाइन के बारे में पता है तो आप उसके पॉजिटिव पॉइंट्स बता सकते हो इंटरव्यूअर को कि हाँ, योर एयरलाइन इज़ डूइंग रियली गुड एंड आई फील दैट द क्वालिटीज़ यू रिक्वायर in a candidate is all the qualities are present in me and that's the reason I'm here today and I feel I'm fit for this job. This is the way that you can answer the question why do you want to join our airline. तो guys, जो नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे वो ये है कि वो लोग आपको अपने क्वालिफिकेशन या फिर प्रीवियस वर्क एक्सपीरियंस के बारे में पूछ सकते हैं। तो इसमें आपको वही बताना है कि आपने जो काम किया है, लाइक आपने XYZ ऑर्गेनाइजेशन के साथ इतने साल काम किया है, वहाँ पर आपने क्या सीखा है एंड जो भी आपने वहाँ पर सीखा है तो आप कैबिन क्रू के जॉब में उस स्किल्स को कैसे यूटिलाइज करोगे। आपको ऐसे अपना आंसर प्रिपेयर करना है एंड ऑफ कोर्स अपने प्रीवियस एक्सपीरियंस के बारे में आपने रेज्यूमे में लिखा है, बट उन्हें ये जानना है कि आप अपने प्रीवियस कंपनी से क्या सीख कर आए हो एंड आप उस नॉलेज को हमारी कंपनी में किस तरीके से यूज़ करेंगे। तो दिस इज़ द थिंग दैट दे वांट टू नो फ्रॉम यू एंड येस, दे कैन ऑल्सो आस्क यू अबाउट देयर कंपनी बिकॉज ऑफ कोर्स इफ़ यू आर गोइंग फॉर एन इंटरव्यू इन XYZ कंपनी तो आपको उसके बारे में नॉलेज होनी चाहिए। आप ऐसे तो इंटरव्यू देने चले नहीं जाओगे। तो वो जानना चाहते हैं कि आप प्रिपेयर हो के इंटरव्यू देने आए हो नहीं हो, आपके जो कंपनी आप ज्वाइन करना चाहते हो आपको उसके बारे में क्या नॉलेज है, या फिर आप कम्प्लीटली ब्लैंक हो बस ऐसे इंटरव्यू देने आ गए। तो येस, अगेन इफ़ यू गोइंग फॉर अ कैबिन क्रू इंटरव्यू और एनी अदर इंटरव्यू, गाइस डू मेक श्योर कि आप जो भी कंपनी के लिए इंटरव्यू देने जा रहे हो आप उसके बारे में डिटेल्स
जान ले लाइक CEO कौन था, व्हेन वाज द कंपनी फाउंडेड एंड ऑपरेशंस कैसा है एंड कितने डेस्टिनेशन फ्लाई करते हैं. नॉट लाइक कंप्लीट डिटेल अबाउट इट बट एटलीस्ट द बेसिक थिंग्स दैट यू कैन रिमेंबर. At least you can say that. It's better to say something rather than keeping your mouth shut throughout the interview. So yeah, that's the reason I always say it's very important, because interviewers do ask. They want to know if you know about the company or no. So this was it, guys. I hope you liked the video, and all the best for all the upcoming interviews. And if you have any suggestions, you can put them in the comment box below. You can also follow me on Instagram to get your queries solved. Do like, share and subscribe to my YouTube channel, and stay safe, stay healthy. Bye bye. Hope to see you all in my next video.